तो बात ऐसी है कि हम आए थे घूमने के लिए पहाड़ों में, हिमालयन रीजन ऑफ नेपाल। और यहाँ पर ऐसे कुछ दिख तो नहीं रहा, लेकिन इसको हम चेंज कर सकते हैं एक चुटकी बजा के। ऐसे चुटकी बजाए और ऐसे ऊपर तक देखेंगे तो ये रहा अपना पहाड़। और जो खर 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 छन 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 जो आवाज़ आ रहा है पानी का, आहा, मस्त नज़ारा। और यहाँ पर बात ऐसी है कि अपना भी बसेरा है यहीं पर, तो चाय वाय पीने में जो अलग मज़ा है भाई, क्या बताएं। आहा, चाय पीने का अलग मज़ा इस नज़ारे के साथ। और उधर हिमालयन, लेकिन अभी ढका हुआ है बादल से, तो हिमाल को दिखाते हैं बाद में।